हिडिंबा देवी मंदिर, जिसे स्थानीय तौर पर ढुंगरी मंदिर के नाम से जाना जाता है, जिसे हडिंबा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, उत्तर भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य के एक हिल स्टेशन मनाली में स्थित है। यह हडिंबा मंदिर पारंपरिक हिमाचली वास्तुकला का एक उत्कृष्ट नमूना है, जो इसे आसपास के अन्य मंदिरों से अलग करता है। मंदिर एक ऊंचे चबूतरे पर बना है और इसकी दीवारें पत्थर और मिट्टी से बनाई गई हैं। ऐसी और जानकारी के लिए हमारे पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।